हेलो व्यूअर्स, पेंटिंग्स तो आपने बहुत डिफरेंट देखी होंगी, क्रिस्टल्स की देखी होंगी, कैनवस की देखी होंगी, बट आज मैं कुछ आपको डिफरेंट दिखाने वाली हूँ। बहुत ही प्यारा है। तो जैसे कि एक सैंपल पीस है ये देखिए, ये बहुत ही प्यारा। ये सारे ड्राई लीव्स यूज किए, ड्राई फ्लावर्स हैं, ड्राई लीव्स, ये ऑल आर ओरिजिनल फ्लावर्स। ये वुडन वर्क में है, इस टाइप के वुडन वर्क किए हुए हैं। ये सारी चीजें ओरिजिनल है इसमें। तो थोड़ा डिफरेंट पेंटिंग बनाया गया है जो आर्टिफिशियल नहीं है। तो इस टाइप के मेरे पास और भी ऑप्शंस मिल जाएंगे। ही डिफरेंट पीस है। नॉर्मली ये ऐसी पेंटिंग्स मिलती नहीं है। इसको परचेज करना चाहते हो देन यू हैव टू कम टू डिकावा डेकोर एंड गिफ्ट्स, सेक्टर 7 द्वारका। अगर आप नहीं आ सकते हो देन नो इश्यूज, आप हमें डीएम कीजिए, हम आपको डिटेल सेंड कर देंगे। और अगर आपको ये पेंटिंग्स पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।